और ये आ रहे हैं हमारे दूसरे सेमीफाइनलिस्ट मिस्टर ईशान। अरे वाह, क्या स्पीड से भाग रही है। इतनी स्पीड कहां से आ गई? अरे वाह। अरे अरे ये तो मेरे कंट्रोल में ही नहीं आ रही और ना ही ब्रेक लग रहा है। लाइए, मुझे स्टीयरिंग दीजिए, मैं संभालता हूँ। अरे मोटू, कुछ तो है जो मुझसे तुम छिपा रहे हो। अरे मैंने पूरी बोतल ही डाल दी थी, इसीलिए इतनी तेज चल रही है। ओए मेरे भाई, मेरे यार, ये क्या कर दिया यार? अब ये किसी के भी कंट्रोल में नहीं आएगी। डोंट वरी, बोट इज अंडर माय कंट्रोल। भाई ये तो मेरी तरफ ही आ रहा है। भागो, भागो। अरे वाह, ये तो कमाल हो गया। चलो पीछा करो, देखते हैं ये लोग क्या स्टंट करते हैं। ये कैसे कर रहा है? ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ड्राइविंग कर रहे हो या रॉकेट उड़ा रहे हो? वाओ, लाइफ में ये स्टंट कभी नहीं देखे। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये मार सुटिया पापड़ वाले मुंह की आवाज नहीं आ रही है। यार तुम लोग ठीक तो हो ना? चोट तो नहीं लगी? जब हेलमेट था तो हमें क्यों नहीं दिया? ले लो। मेरे भाई, मेरे यार, सॉरी यार, बिना मांगे कोई चीज नहीं देनी चाहिए। अब दे रहा हूँ, ले लो यारी। थैंक यू। चलो चलो। अब साइरस के वायरस से कोई नहीं बच सकता। बच सकता है, अभी हम लोग हैं। फुरफुरी नगर वालों को इतना कमजोर कभी मत समझना। अरे तुम लोग यहाँ कैसे पहुँच गए? ओह, कैसा हेलमेट है? तुम्हारा है? हाँ, मेरा है ना, डॉक्टर झटका ने बना के दिया है। जरा दिखाओ। डॉक्टर झटका तो कमाल का साइंटिस्ट है, मैं भी तो देखूं। ये लो, इसे सिर पे पहन के वो ग्रीन बटन दबा के उड़ जाते हैं। अच्छा, ऐसा क्या? ये क्या यार? बाय बाय। मुझे थोड़ा समय चाहिए था इसे फिक्स करने के लिए। मिल गया। इनकी थोड़ी अच्छे से खातिरदारी करो। कब से मेरे पीछे पड़े हैं? ये देखो, यहाँ है ये लोग। अभी निकलता हूँ तुम्हारी हवा। इन्हें तो सबक सिखा दिया, पर इनका बॉस कहाँ गया? ये सब क्या हो रहा है? मेरे भाई, मेरे यार,
चलो अब सब जेल चलो। पर अब ऊपर कैसे जाए? खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। पतलू जल्दी कुछ सोचो ना। ये काम तो मोटू ही कर सकता है। मोटू हमारा सुपरस्टार जो है। मोटू तो हमारे फुरफुरी नगर का हीरो है। हीरो नहीं, सुपर हीरो है। क्या हुआ? ये इंसान लोग मेरे बच्चे को उठाकर ले जाना चाहते हैं। उसको इन लोगों से बचाओ। चलो दोस्तों, उन आदमियों से रेनडियर के बच्चे को बचाते हैं। बेटा, तुम्हें कुछ नहीं होगा। भागो भागो भागो! अरे तो पीछे ही पड़ गया। अरे मोटू पतलू, मेरे लिए रुको तो। उल्लू बनाया। भागो! आइडिया। ये क्या कर रहे हो? उनको दौड़ाना है, आवाज नहीं निकालना है। अरे ये कहाँ गया? अरे भागो भैया भागो! भालू भैया, छोड़ना नहीं घुसपैठिए को। पतलू, खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। जल्दी कुछ सोचो ना। आइडिया। ये लो भालू जी। अरे तुम भी इसी के दोस्त हो, इसे भी पीटो। अरे मुझे क्यों मार रहे हो? अरे हम सबको क्यों मार रहे हो? हमने क्या किया है? अरे बिस्किट तो मांगी थी। मोटू मेरे पैर, मेरी यार, बस बस बस, तुमने बहुत पिटवा दिया हमें। अब हम वर्ल्ड ट्रिप नहीं कर सकते यार। वर्ल्ड ट्रिप के चक्कर में उठा उठा के मारे सब लोगों ने, और पिटाई नहीं खा सकते हैं। वो देखो दुकान, वहाँ ड्रीम बिस्किट्स लिखा हुआ है, और वहाँ लाइन भी नहीं है। चलो चलो यार।
बिस्किट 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 जितने हैं सब दे दो ना। बिस्किट सारे खत्म हो गए। अरे नहीं, एक तो दो। अरे खत्म हो गए तो कहाँ से दूं? और वैसे भी एक से ज्यादा किसी को भी देने से मना कर दिया था क्योंकि इतनी भीड़ आ गई थी। सबको एक पैकेट दिया गया था। अरे मोटू, तुमने तो एक पैकेट लिया था ना, वो पैकेट तो निकालो जेब से। हाँ, अगर लिया हुआ है तो एक बार चेक कर लो, क्या पता उसी में लकी ड्रॉ निकल जाए आपका। अरे वर्ल्ड टूर लिखा हुआ है। लकी ड्रॉ मिल गया, लकी ड्रॉ मिल गया रे। वारे वारे वारे, लकी ड्रॉ निकल गया रे। मेरे यार मन कर रहा है तुम यही कूद डालूं। जेब में लकी ड्रॉ का टिकट लेके घूम रहे हो और हर जगह हमें पिटवा रहे थे यार। बाप रे भैया, मजा आ गया। लकी ड्रॉ मिल गया। टिकट कहाँ गया? मेरे वर्ल्ड टूर का टिकट। अरे वाह, वर्ल्ड टूर का टिकट। अरे वाह, वर्ल्ड टूर का टिकट।